अरे उठ जा, कब से बुला रहे तुझे। इतना दिन होते रहेंगे तो मेरे दिन खराब हो जाएंगे, और ऊपर से मेरा बैटरी भी दिन ब दिन खराब होते जा रहा है, खत्म भी हो जा रहा है। उठ जा, पर डे इसी का यही काम है, कितना चिल्लाते रहते हैं फिर भी नहीं उठता है। उठ उठ उठ, कब से बोल रहे हो। ओहो, क्या हो गया? सुबह हो गया क्या इतना जल्दी? कान के पास आके इतना आवाज कर रही, सलाम को तो हम फेंक ही देंगे एक दिन। मुझे नींद आ रहा है, नहीं उठ पा रहे हैं। कैसे हम उठेंगे? नहीं नहीं, हमें भी नहीं उठ सकते, कान के पास इतना जोर से आवाज, दिमाग खराब हो रहा है। अरे रे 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 रे, क्या करूँ अभी? रुक रुक जरा, और क्या, चुप हो जा, चुप हो जा, चुप हो जा, अभी तुझे फेंक देंगे, मारेंगे, उधर जाके गिरेगा तू। रुक अब देख। क्या आवाज हुआ? कुछ गिरा क्या? अरे सुबह हो गया, इतना जल्दी उठना पड़ेगा। कुछ आवाज भी हुआ, पता नहीं अलार्म क्यों नहीं बजा। हाँ, अलार्म क्यों नहीं बजा पता नहीं। छोड़ो, ब्रश कर लेते हैं। जल्दी जाते हैं, देखते हैं अलार्म का क्या हालत हुआ, पता नहीं क्यों बजा। हम फेंक दिए थे शायद गुस्से में, याद भी। हाँ, गिर गया था, मैंने फेंक दिए थे उसको, इसीलिए कुछ हो गया शायद इसको। क्या होगा, इसका हालत खराब हो गया, इसको कैसे ठीक करे अभी। मैंने गुस्से में इसको फेंक दिया। हाँ, ठीक हो गया, ठीक हो गया, अब ठीक हो गया। अभी तुझे मैं कभी नहीं फेंकेंगे, प्रॉमिस कर रहे, तू जितना बचना।